ये मेरा बेटा है, ऋतिक रोहन नाम है। मैं झारखंड रांची से हूँ। ये बहुत प्रॉब्लम में था, इसको सांस में बहुत तकलीफ थी। रात में सोता था, बहुत स्नोरिंग होता था इसको। और स्नोरिंग होते होते जब मैं देखा कि इसका सांस रुक जाता, 45 मिनट 50 मिनट तक इसका सांस रुका रहता था, सेकंड तक 55 सेकंड तक इसका सांस रुका रहता था। और एक सांस उसके बाद खींचता था, बका के उठता था पसीना से तर होता। तब मैं डॉक्टर साहब के इसमें आया, इनसे बात किया, उनको फिर वो बोले कि ये चीज़ ऑपरेशन करना, नाक का है, एडेनॉइड का है, तो टॉन्सिल का है, साइनस का है, नाक का हड्डी टेढ़ा था उसको भी ठीक किए। वो तालू जो है वो जो है नीचे किया हुआ था, उसको भी फिर मैंने एडजस्ट किए, उसको ऑपरेशन करके। अभी जो है 1.5 महीना हुआ, 2 महीना हो गया ऑपरेशन का। डॉक्टर साहब हमको बुलाए थे, 1.5 महीना में मैं आया हूँ उनके पास। और ये अभी एकदम स्वस्थ है, अभी कोई स्नोरिंग नहीं है, कहीं भी सांस नहीं रुकता है। अब बहुत कूल, बहुत अच्छा इससे नींद आता है, और सुबह एकदम फ्रेश रहता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको। और डॉक्टर साहब का बहुत हम शुक्रगुजार हैं कि मेरा लड़का को बहुत बढ़िया से ऑपरेशन करके आगे करके इससे निजात पा गए। और हम बहुत ज़्यादा उनका थैंकफुल हैं डॉक्टर साहब। थैंक यू डॉक्टर।